बिस्मिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों बनाने जा रहे हैं हम बहुत ही शानदार सी बहुत ही मजेदार सी स्मोकी योगर्ट चिकन, जो कि आप खुद खाएंगे तो वाह वाह करेंगे और अगर मेहमानों को दावत में पेश करेंगे तो वो भी उंगलियां चाटते रह जाएंगे। इस धुआं दही चिकन की खास बात इसका क्रीमी टेक्सचर है और इसको जो धुआं दिया जाता है उसकी वजह से उसका फ्लेवर निकल जाता है, उसका तो क्या ही कहना। तो आइए जनाब बनाते हैं ये जबरदस्त सी शानदार सी स्मोकी योगर्ट चिकन। उसके लिए हमने ले लिया यहाँ पर एक बोल। इस बोल के अंदर सबसे पहले हमने शामिल करनी है चिकन, और चिकन हमने यहाँ पर ले लिया 700 ग्राम, और इसके अंदर जो मोटे पीसेज हैं यानी जो खास पर लेग पीसेज हैं उसके अंदर हमने दो दो कट लगा दिए ऐसे करके। तो आप भी जब बनाने लगे तो आप भी इसी तरह से कट लगा लें। ये चिकन इस बोल के अंदर चली जाएगी। इस चिकन को अच्छी तरीके से हमने नमक और पानी के साथ धो लिया है, और अब इसके अंदर जाएंगे कुछ मसाले। इसमें 1 चाय का चम्मच हमने लिया है नमक, आधा चाय का चम्मच हमने ली है हल्दी, 1 चाय का चम्मच हमने ली है कश्मीरी लाल मिर्च जिसके अंदर तीखापन भी मौजूद है, साथ में हमने 1 चाय का चम्मच लिया है जीरा कुटा हुआ, और 1 चाय का चम्मच लिया हमने धनिया पिसा हुआ, और 1/4 चाय का चम्मच हमने कसूरी मेथी ली है पिसी हुई, आधा चाय का चम्मच हमने लिया है गरम मसाला, और 1/4 का चम्मच काली मिर्च जो कि कुटी हुई है। तो दोस्तों ये सारे के सारे मसाले अब जाने वाले हैं इस चिकन में। बिस्मिल्लाह। ये देखिए 1 चाय का चम्मच इसके अंदर जाएगा लहसुन का पेस्ट, 1 ही चाय के चम्मच इसके अंदर जाएगा अदरक का पेस्ट। तो दोस्तों यहाँ पर हमने 2 अदद मीडियम साइज के प्याज लेकर तो उनको यूं करके सुर्ख कर लिया था। इसमें से आधे हम शामिल करेंगे इस वक्त इस अपने मैरिनेड में। बिस्मिल्लाह। और कुछ बचा लेंगे जो कि बाद में इस्तेमाल होगा, और आधा 1 लीमू हम इसके अंदर निचोड़ देंगे। ये अच्छे रस वाला नींबू है, तो अगर आपके पास अच्छे रस वाला नींबू ना हो तो आप 1 नींबू पूरा निचोड़ दीजिए। और दोस्तों अब हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। पहला हमारा मकसद ये है कि ये जो मसाला है ये अच्छी तरीके से हमारे चिकन पर कोट हो जाए। मेक श्योर कि आप तमाम कट्स वगैरह के अंदर भी इसको मसाले को अच्छी तरीके से लगा लें ताकि अच्छी तरीके से मसाला अप्लाई हो और कोई हिस्सा रह ना जाए। दोस्तों दही चिकन आपने बनानी है तो आपने उंगलियां भी चाटते रह जाना है साथ में। ये बहुत ही शानदार और बहुत ही लजीज बनती है, और अगर आप इसको बना के पेश करेंगे किसी दावत वगैरह में भी तो इंशाल्लाह वहां पर भी आप बहुत ही पसंद की जाएगी। बल्कि इसको स्मोकी योगर्ट चिकन यानी धुआं दही चिकन, तो ये बहुत ही पसंद आएगा। जब ये अच्छी तरीके से चिकन पे मसाला कोट हो जाएगा तो हम इसके अंदर शामिल करेंगे दही, और अब यहाँ पर हमने फिटा हुआ दही ले लिया है, हम इसके अंदर शामिल करेंगे तकरीबन 6 टेबल स्पून, और अब इसको एक दफा फिर हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों दही बहुत ज्यादा हमने शामिल नहीं करना है। तो दोस्तों अब देखिए मसाला इसके ऊपर अच्छी तरीके से अप्लाई हो गया है, तो अब हम इसको रख देंगे मैरिनेट होने के लिए तकरीबन आधे घंटे के लिए। तो दोस्तों अब यहाँ पर हमने ले लिया एक वॉक, उसको हमने प्लेस कर दिया चूल्हे के ऊपर। इसके अंदर हम ऑयल शामिल करेंगे। बिस्मिल्लाह। वॉक चूंकि पहले से ही गर्म हो चुकी है इसलिए इसके अंदर ऑयल डालते ही ऑयल भी गर्म हो जाएगा। ये तकरीबन हमने 3 टेबल स्पून इसमें ऑयल लिया है, और दोस्तों ये जो हमारी मैरिनेटेड चिकन है अब ये इसके अंदर जाएगी। दोस्तों अगर आपके पास वक्त हो तो आप इसको ज्यादा देर के लिए मैरिनेट कीजिए ताकि इसके अंदर ज्यादा इसका सराहियत कर सके इसका जायका। लेकिन अगर बस वक्त नहीं है तो आप आधा घंटा इसको देके तो पका सकते हैं। दोस्तों अब इसके ऊपर हम ढकना ढककर तो इसको तकरीबन 5 मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। इसके नीचे हमने आग मीडियम लो रखी है। अबू अब्दुल्लाह अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हमारा रब तबारक व तआला हर रात को आसमान दुनिया की तरफ उतरता है जिस वक्त के आखिरी तिहाई रात बाकी रहती है, और फरमाता है कि कौन है जो मुझे पुकारे तो मैं इसकी पुकार को कबूल करूं, कौन है जो मुझसे मांगे तो मैं इसे दूं, कौन है जो मुझसे मग़फ़िरत चाहे तो मैं इसे बख्श दूं। तो दोस्तों आप इसका ढकना उठा लेते हैं। आप इसके अंदर देख रहे होंगे इसके अंदर पानी अब हल्का सा मौजूद है, बाकी जो है पानी कुछ भी हो चला है। अब हम इन पीसों के प्लेसेस को चेंज करेंगे, थोड़ा सा उलट पुलट करेंगे। आप देख रहे होंगे हल्का हल्का सा इसके ऊपर कलर भी आ चुका है। हमने असल में 2 काम करने थे, इसको थोड़ा सा गलाना भी था और साथ ही साथ इस पर कलर भी लाना है। और दोस्तों अब जो हमारा मसाला मैरिनेशन का बच गया था वो भी इसके अंदर चला जाएगा, और हल्का से इसके अंदर आप पानी शामिल कर देंगे। तो दोस्तों ये मसाला शामिल कर लेने के बाद और पानी शामिल कर लेने के बाद हम इसको हल्का सा एडजस्ट करके तो इसके ऊपर ढकना ढक देंगे, और इसको मजीद तकरीबन 4 से 5 मिनट तक पकाएंगे ताकि हमारा चिकन बिल्कुल टेंडर हो जाए। तो दोस्तों अब 4-5 मिनट गुजर जाने के बाद हम इसका ढकना उठा लेंगे। आग इसके नीचे हमें कर देनी है बिल्कुल लो। तो दोस्तों ये बहुत ही जबरदस्त शानदार थी और बहुत ही आसानी से बनने वाली रेसिपी, आप भी ट्राई जरूर कीजिएगा। माशाअल्लाह अब देख रहे होंगे बहुत ही शानदार इसका कलर आया है, और अब हमने इसको देना है स्मोक। आग इसके नीचे हम कर देंगे बंद, और हमने साइड पर 1 अदद कोयला ऑलरेडी सुलगा लिया है, उसको 1 अदद कटोरी में रखकर तो हम इसके दरमियान में प्लेस कर देंगे, और हल्का सा ऑयल इसके ऊपर हम ड्रिबल करेंगे।
और ढकना इस पर ढक देंगे तकरीबन 2 मिनट के लिए, ताकि जबरदस्त सा स्मोकी फ्लेवर इस चिकन के अंदर रच बस जाए। तो दोस्तों अब 2 मिनट गुजर जाने के बाद हम इसका ढकना उठा लेंगे। वाह माशाल्लाह, ये देखा आपने, बहुत ही जबरदस्त। और दोस्तों अब इसकी हम करेंगे प्रेजेंटेशन, जिसके अंदर इसकी असल है, जान है। तो आपने मिस नहीं करना, आपने वीडियो को आगे तक देखना है ताकि आपको पता चले कि नेक्स्ट स्टेप्स पे क्या होने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पर अब हमने ले लिया एक अदद प्लेट। इसके अंदर सबसे पहले हम अपनी जो चिकन हमने बना ली है वो डालेंगे। तो दोस्तों अब इसके ऊपर हम लगा देंगे रिंग अनियन, बिल्कुल ये गोल कटे हुए। इसके ऊपर जाएगा बारीक कटा हुआ धनिया, फैबुलस माशाल्लाह। हल्की सी इसके ऊपर जाएगी हरी मिर्च, और अब इसके ऊपर जाएगा दही, जो कि फेंट लिया है हमने माशाल्लाह। तो फैबुलस, हमारा जबरदस्त सा दही चिकन बनके तैयार है, यानी खाने के लिए रेडी है। तो क्या ख्याल है, अब इसको टेस्ट ना कर लिया जाए? लेकिन टेस्ट करने से पहले हम इसके ऊपर हल्का सा चाट मसाला भी छिड़क लेंगे ऐसे करके, और साथ ही जो हमने बचा लिए थे प्याज वो भी इसके ऊपर हम डाल देंगे। तो दोस्तों इसको करिए आप लेमन के साथ सर्व, और देखिए यहाँ पर जो हमारा पीस है माशाल्लाह फैबुलस, इसके अंदर से पीस तो निकाल दे, ये देखिए जबरदस्त, शानदार और जानदार, फैबुलस, बहुत ही जबरदस्त लग रहा है। लेमन लीजिए, इस पे स्क्वीज कीजिए ऐसे करके, ये देखें ऐसे करके, फैबुलस। और फिर एक माउथ फुल ऑफ बाइट लीजिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाओ फैबुलस, शानदार, जबरदस्त, शानदार स्मोकी फ्लेवर। यानी आप घर पे बनाएंगे तो आपको घर वाले कहेंगे कि ये क्या बाजार से मंगवाया है। बहुत ही शानदार इसका टेस्ट आया है। तो अब आपने फौरन बनाना है जाके, और मुझसे अपना एक्सपीरियंस शेयर करना है और कमेंट्स में मुझे बताना है कि कैसा लगा आपको। तो जब तक कि आप कमेंट्स करते हैं तो आप मुझे इजाजत दीजिए, ताकि मैं अच्छी तरीके से बैठ के इसको खा सकूं, और इंशाल्लाह फिर मिलेंगे मजीद रेसिपीज के साथ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।